या हाथ में झंझनाहट फील हो रही है? नहीं। गर्दन घुमा के देखो, मूवमेंट सॉफ्ट है अभी। मोमेंट बढ़िया है अभी। दर्द कहीं फील हो रहा है? दर्द कहीं फील नहीं है। अभी रिलैक्स लग रहा है ना? हाँ। सर्वाइकल स्पाइन का एक्सरे है और पेशेंट की कंप्लेन है कंटिन्यू हेडेक हो रहा है, नेक रोटेशन करने पे चक्कर आ रहे हैं और हेड में हैवीनेस फील हो रही है। ब्रेन एमआरआई बिल्कुल नॉर्मल है, ब्रेन के एमआरआई में कुछ भी नहीं है, लेकिन जब हम नेक का एक्सरे करवा रहे हैं तो हमें दिख रहा है कि नेक का अलाइनमेंट बिल्कुल डिस्टर्ब हो रखा है। लंबर लोडोटिक जो कर्व है वो इंक्रीज हो रखा है, यहाँ पे हम देखेंगे। और अगर हम पोस्टीरियर व्यू से चेक करेंगे तो ये जो स्पाइनस प्रोसेस है वर्टिब्रास की वो शिफ्ट हो रखी है टुवर्ड्स लेफ्ट साइड। इसमें हम देख सकते हैं इस तरीके से। तो ये जब हम सारी स्पाइनस प्रोसेस को मार्क करेंगे इस तरीके से, तो ये कर्व बिल्कुल चेंज हो रहा है, ये सारा लेफ्ट साइड पे शिफ्ट हो रखा है। अगर हम सबके सेंटर में लाइन खींचेंगे तो पेशेंट को कंप्लेन है राइट साइड की मसल्स टाइट हो रखी हैं, राइट साइड हैवीनेस हो रखी है, क्योंकि वर्टिब्रा इस तरफ रोटेट हो गई तो मस्कुलर इम्बैलेंस इनमें क्रिएट हो गया और लंबर लोडोटिक कर्व भी पेशेंट का, सर्वाइकल लोडोसिस जो है वो भी इंक्रीज हो रखा है। इस लेवल की वर्टिब्रास पे हम देखेंगे तो हमें कंप्रेशन भी दिख रहा है कि दोनों वर्टिब्रेस का जो स्पेस है वो डिक्रीज हो रखा है। पेशेंट की कंप्लेन है रेडिएटिंग पेन जो है वो हाथ में पूरा फिंगर्स तक आ रहा है और फिंगर नम हो रही है। तो इसके लिए हम अभी करेक्शन करेंगे नेक। ये यहाँ पे हम्प बना हुआ है, दिख रहा है, उभरा हुआ हिस्सा है बिल्कुल यहाँ पे, और ये भी जैसे एक्सरे में दिख रहा था लेफ्ट की तरफ है। अगर हम सेंटर से देखेंगे तो ये लेफ्ट की तरफ शिफ्टेड है और ये पूरी स्पाइन इस तरफ। ये देखिए हम स्पाइनस प्रोसेस को पाल्पेट कर रहे हैं तो ये लेफ्ट साइड की तरफ रोटेट हो रखे हैं और इस साइड पे पूरा टाइटनेस है, ये साइड हैवी रहता है और इसी हाथ में रेडिएटिंग पेन जा रहा है। तो अब हम इसको करेक्ट करेंगे, हमें इन वर्टिब्रास को मूवमेंट करवाना है टुवर्ड्स राइट। छोड़। सीधे लेटो दादा सा, सीधे लेट जाओ, सीधे। दोनों पैरों को मोड़ लेना, नीचे नीचे शिफ्ट हो जाओ, नीचे और नीचे। गर्दन के पीछे हाथ, हाथ गर्दन के पीछे, धीरा। रिलैक्स, ले जाओ रिलैक्स। आगे आओ थोड़ा सा, आगे आगे आना है दादू सा, बस। ये पैर यहाँ। रिलैक्स। अब एक बार चलो और नीचे जाओ, नीचे शिफ्ट हो जाओ, बिल्कुल ढीला छोड़ देना है ना, रिलैक्स छोड़ दो। 1 2 3। इस बेड पे नहीं।
छोड़। रिलैक्स।